अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। बड़े ही मज़े की चिकन बिरयानी बनी है। इस चिकन बिरयानी को बनाने के लिए बड़ा ही आसान तरीका। आइए चिकन बिरयानी बनाना शुरू करते हैं। मैंने 3 अदद प्याज लिए थे जो मैंने ब्रिक ब्रिक काट लिए। अब मैं इनको कुकिंग ऑयल के अंदर ब्राउन करूँगा। मेरे प्याज ब्राउन हो चुके हैं। अब मैं इसके अंदर थोम और अदरक का पेस्ट ऐड करूँगा। अब मैं इसके अंदर चिकन ऐड करूँगा। इसको तेज़ आंच पे चिकन को तेज़ आंच पे फ्राई करना है। अब मैं इसके अंदर टमाटर और मिर्ची ऐड करूँगा। अब मैं इसके ऊपर ढक्कन दे दूंगा ताकि मेरे टमाटर थोड़े से नरम हो जाए। अब मैं इसके अंदर बिरयानी मसाला और ज़ीरा, सूखा धनिया ऐड करूंगा और नमक। अब मैं इसके अंदर एक लेमन वो ऐड करूँगा। दही इसके अंदर ऐड करूँगा। अब इसको अच्छी तरह से चमचा हिलाना है। स्लो आंच के अंदर इसके अंदर दही ऐड करना है। अब पुदीने के पत्ते और धनिया इसके अंदर ऐड करना है। बिरयानी मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अब मैंने चावल बॉयल करने हैं। इसके अंदर तेज पत्ता, काली इलायची और लौंग और दालचीनी ऐड करनी है। अब मैंने इसके अंदर चाइनीज़ साल्ट वो ऐड करना है।
ज़ीरा ऐड करना है। कुकिंग ऑयल थोड़ा सा ऐड करना है ताकि चावल आपस में चिपके ना। नमक ऐड करना है। हल्का सा हिला देना है। अब इसके ऊपर ढक्कन दे दें। अब मैंने इसके अंदर पुदीना के पत्ते ऐड करने हैं। मैंने चावल चेक करते हैं कि पक चुके हैं कि नहीं। अब हमने तय लगानी है बिरयानी की। कुकिंग ऑयल थोड़ा सा डाल लेना नीचे से, मक्खी चावल नीचे चिपके ना। थोड़ा सा चिकन का मसाला डाल देना है। चावल डाल देने हैं इसके ऊपर तय के लिए। थोड़ा सा धनिया, पुदीने के पत्ते और लेमन डाल देना। अब मैंने इसके ऊपर दूसरी तय लगानी है। अब मैं चिकन डालूंगा इसके ऊपर। दूसरी तय के लिए चिकन डालूंगा। फिर मैं इसके ऊपर चावल की तय लगाऊंगा, दूसरी तय। मेरा चैनल लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। अब मैं इसके अंदर फूड कलर ऐड करूँगा। लेमन के पीसेस ऐड करूँगा। धनिया और पुदीने के पत्ते ऐड करूँगा। मैंने प्याज हल्के से ब्राउन किए हुए थे, वो इसके अंदर ऐड करूँगा। अब मैं इसको 45 मिनट के लिए दम लगा दूँगा हल्की आंच में। माशाल्लाह मेरी बिरयानी बनकर तैयार हो चुकी है।